We welcome you, sir, with a round of applause. Good evening to all. Respected Dean, Research, Padgeri sir, our today's expert, Professor Anand Chaudhary sir, all the respected faculty members and dear friends. Today, we all are gathered here for the guest lecture of Professor Anand Chaudhary sir. Sir, as sir needs no introduction, sir is, we are welcoming sir to his own mother institute, but still as a part of formality, I request Padgeri sir to please welcome Chaudhary sir with a applause. Thank you, sir. Professor Anand Chaudhary, sir, is presently working as a professor in the Department of Rasashastra and Vaishishtakalpana at the Faculty of Ayurved Institute of Medical Sciences, Banaras Hindu University, Varanasi. Sir has published more than 146 research papers and has served as a guest speaker in more than 91 invited talks in India and abroad. Professor Chaudhary has been nominated in Ayurvedic Pharmacopoeia Committee as an expert in Rasashastra and Vaishishtakalpana for Pharmacopoeial Commission of Indian Medicine and Homeopathy of Ministry of Ayush Government of India. Professor Chaudhary has led Indian delegation in BMISTEC Conference on Protection of Traditional Knowledge and Genetic Resource in Bangkok, Thailand on May 21, 2018. Sir is also awarded a Best Teacher in Drug Research Teaching 2018 CCRS Ayush Award by the Ministry of Ayush Government of India. He was also awarded ISM India Award Pune by Rasavidya Nagindra Sangha Award 2018 and Zandu Award by SAP Kolkata in 2019 and many more to the cap, feather of the cap. And now, with due humble request, I invite Professor Chaudhary to please come and share his knowledge with all of us. Thanks, Dr. Charmi, for your kind words to me. In fact, there is no introduction of myself. My introduction is simply that I am a student of Rasashastra in the Vaishishtakalpana and learning the subject with all other colleagues, which has been started back 23 years, 2000 year, when I joined this institute as a lecturer. I and Professor Padgeri both joined all together. And you directed too. The total of the six new lecturers were at one goal. They said today, there are the group of professors are promoted in your institute. Six, seven professors. In the same way, we six lecturers joined this institute in the 1999, and I was the junior most who joined in the 2000. On the compulsory period of my PhD going on at Banaras Hindu University. So, I have to be engaged with you up to the 4:45. Then for the 15 minute, Professor Hetal Dave will be here as I have been informed. And 5 to 6 your weekly seminar. Like this? Weekly seminar is today or not? Yes. I have been organizing officer of the weekly seminar for 4 years here. That's right. 2002. Up to 2002, Professor H.M. Chandola, and 2002 to 2006, when I departed from Banaras University, I was the weekly organizing secretary of the weekly seminar, and after me, Professor Mahesh Das. Anyhow, so I remember the day, और सब लोगों का एक साथ निकल करके वहाँ भजिया खाने जाना कैंटीन में अभी भी जारी है कि नहीं बंद है ठीक ओके समारोह दिवस हुआ करता था वो हाँ डॉक्टर मंदीप फंस रही है क्योंकि वो भी जाती थी वहाँ पर खाने के लिए सभी जो कभी नहीं गई वो इसलिए हंस रहे हो ठीक है सो व्हेन आई वाज ट्रेवलिंग टू द जामनगर
or when I departed from the Banaras to be here today, it was not in my mind to interact with you. Suddenly at Mumbai airport, I thought, क्या करेंगे क्या, चलो कुछ काम करते हैं. Then WhatsApp messages are just like evidence. I wrote to your dean research and the director Itra. I do believe that your interview session will be over by 1, and in the afternoon I want to interact with the all PG PhD scholars of the Itra. It may be 2 to 3, 3 to 4, 4 to 5. I have given 4 slots of the time. And kindly provide an opportunity for this so that we may sensitize. And I said him that there is no need of any welcome, no formality, no bouquet. And मैंने तो ये भी लिख दिया था कि यार 10 लड़के भी मिलेंगे तो और उनको मैं समझा ले जाऊँगा कि पेटेंट की कितनी ज़रूरत है तो जीवन की तमन्ना पूरी हो जाएगी. हाउसफुल का कोई मतलब नहीं है कि हाउसफुल सेमिनार मिलेगा तभी बोलेंगे, वो ख़त्म हो गया. एक कहावत है गुरु गोविंद सिंह की, 1,25,000 से एक लड़ाऊँ तो गुरु गोविंद सिंह. कोई है इसको मुझे लाइन को पूरा करें, सन्नाटा. हाँ, पुअर जनरल नॉलेज है सबका, ऑल अक्रॉस कंट्री ऑफ द न्यू जनरेशन. चिड़ियन थे मैं बाज लड़ाऊ, नहीं नहीं गलत हो रहा है ऊपर, बाज थे मैं चिड़िया लड़ाऊ, 1,25,000 से एक लड़ाऊ तो गुरु गोविंद सिंह नाम का हूं. जो उन्होंने कहा था युद्ध क्षेत्र में कि मैं अपनी चिड़ियों को बाज से लड़ा दूंगा, 1,25,000 मुगल सैनिकों से मेरा एक सिख सैनिक लड़ेगा और तब मेरा नाम गुरु गोविंद सिंह होगा. एनी हाउ, तो मैंने वही सोचा कि अगर 10 बच्चे भी हमको अगर मिलते हैं और मैं उनको अगर समझा पाता हूँ कि नहीं पेटेंट की क्या हो सकता है तो ये बहुत है. लेकिन यहाँ पे बहुत सारे आप लोग हैं. लेट अस स्टार्ट. द पॉइंट इज द इनविटेबिलिटी ऑफ अमेंडमेंट्स इन द कंटेम्परेरी IPR एंड पेटेंट रूल्स फॉर ग्लोबलाइज एडवांस आयुर्वेदा. एक चीज तो पक्का है कि इंग्लिश चलेगा ना, या खाली अंग्रेजी बुक है. आई मीन टू से कि एवरीवन इज एबल टू अंडरस्टैंड हिंदी और देयर इज सम प्रॉब्लम कि नो आई कांट अंडरस्टैंड हिंदी. ओके, हमें अगर ये हेडिंग है इसका मतलब कि कुछ इसके पीछे समस्या है. मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आखिर ये अनिवार्यता क्यों है कि भारत राष्ट्र में इस समय जो IPR और पेटेंट के नियम हैं उनमें परिवर्तन किया जाए, और यदि उनमें कोई परिवर्तन किया जाए ट्रेडिशनल नॉलेज के क्षेत्र में, स्पेसिफिकली आयुर्वेद के क्षेत्र में, तो उसका मोटो क्या है, उसका मिशन क्या होगा, व्हाट मे बी द मिशन ऑफ दैट पर्टिकुलर अमेंडमेंट. एंड दैट इज हियर इन द लास्ट लाइन, दैट इज द ग्लोबलाइज एडवांस आयुर्वेदा. आपको क्या लगता है कि आयुर्वेद ग्लोबलाइज होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? मैं खाली बोलूंगा नहीं, आपसे बुलाता रहूंगा, आपको सोने नहीं दूंगा. बोलिए हाँ या ना. कितने देशों में आयुर्वेदिक मेडिसिन एज ए सिस्टम ऑफ मेडिसिन रिकॉग्नाइज्ड है? ऐसे भी बोल लो, जो भी संख्या है मन में बोल लो. कितनी आ रही है? कितनी? 5, 12? अच्छा ठीक है, गूगल पर सर्च करके बाद में मैसेज कर देना. 29, ठीक है. तो जब ग्लोबलाइज्ड आयुर्वेदा का जो सिस्टम है, जो पार्ट है, कितने देशों में एज ए सिस्टम ऑफ मेडिसिन और आयुर्वेदिक मेडिसिन एज ए मेडिसिन 16 कंट्रीज में है, और इसमें यूरोप भी है, अफ्रीका भी है, राइट? ये आपका स्टेटस है अभी. लेकिन UNO में कंट्रीज कितनी है? हाउ मेनी मेंबर्स ऑफ द कंट्री मेंबर्स ऑफ द यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन? 192. और अभी तक आप कितना गए हैं? 29. और एज ए मेडिसिन ओनली 16. तो लड़ाई बोलो लंबी है. तो कैसे आएगी पूरी, कैसे होगी? जब आप काम करोगे तो होगी, ठीक. साथ में बोलता चलूं कि अभी परसों, आप लोग तो गूगल एक्सपर्ट है ना, द हिंदू के ऐप पर जाइए और देखिए अपने सेक्रेटरी साहब जो अभी विराजमान है इस धरा पे, शायद अब राजकोट के लिए आगे चले गए होंगे, उनका एक बहुत अच्छा इंटरव्यू छपा है परसों के द हिंदू में. उसमें उन्होंने WHO, ICD-11, Volume 1, Volume 2 सारी बातें की हैं. आप में से कितने लोगों ने उसको पढ़ा? ना,
क्योंकि आपको फुर्सत नहीं है अभी जवान को इंटरप्रिटेशन करने से, तो जवान के बाद कोई नई फिल्म आ गई क्या पटगिरी जी? जवान के बाद कौन सी आई? कोई आई होगी पता नहीं, जो भी आई हो थोड़ा इधर भी ध्यान दिया करो, ठीक है? तो ये परसों का इंटरव्यू है अपने सेक्रेटरी साहब का, द हिंदू ने कवर किया है। अब ICD क्या है वो अलग बात है, इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन ऑफ डिजीजेस, ये WHO की एक प्रॉपर टर्मिनोलॉजी है। अगर उसमें कोई चीज आ गई तो वो पूरे विश्व के लिए एक भाषा में दी जाती है, वसुधैव कुटुंबकम। सो हियर इन द वॉल्यूम 1 2011 इट इज द चाइनीज मेडिसिन इन द इट्स अपेंडिक्स इन द एनेक्सर, एंड द वॉल्यूम 2 इज गोइंग टू बी फॉर January 2024 फॉर द आयुर्वेदा सिस्टम ऑफ मेडिसिन। देन योर द ग्लोबलाइजेशन स्पीड विल बी वेरी हाई, वट एवर यू हैव 29 एट द डे ऑफ टूडे, आफ्टर January 2024 अप टू December 2024 इट मे बी 70-75, बिकॉज विद दैट ग्लोसरी ऑफ द ICD एडिशन एंड बाई द पब्लिकेशन ऑफ द WHO that is going to be in the real sense globalization in the language which the global scientist and the biomedical people understand Ayurveda, that we are giving with that ICD volume 2. Why PCM traditional Chinese medicines were so much recognized? Because they were annexed there in ICD back 2011, and now in the 2024 after hard work of the 3 years and ITRA IPGTR ITRA contributed a lot there. Anyhow, I don't think you are able to read that particular paper. I hope you will recognize which journal it is. Good. मगर बहुत खुश हुआ, कम से कम इतना तो पहचान है। ये आयु है, आयु के एडिटर भी बैठे हुए हैं इस समय। ये आयु में 2011 में मेरा पेपर छपा है, सर्च कर लेना। और ये है इसकी हेडिंग, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स इन आयुर्वेदा पर्सपेक्टिव। तो इस विषय को हम आज से लेके नहीं चल रहे हैं, जब से होश संभाला है तब से लेके चल रहे हैं। इसी IPGTR में 2002-03 में PFC आई थी, पेटेंट फैसिलिटिंग सेंटर TFAC गुजरात से, गांधीनगर से। तो ये सीड मेरे दिमाग में यही पड़ा था कि पेटेंट होना चाहिए। और प्रोफेसर MS बघेल सर, उनके बारे में तो पूरा भाषण दिया जा सकता है, लेकिन जब नाम आता है तो दुख होता है, इतनी जल्दी नहीं जाना चाहिए था। तो ये जो पेटेंट पर हमारी रुचि जगी, वो जो सीड है वो यहीं की है। और गुजरात TFAC का अगर मैडम लोगों को याद होगा सबको, तो 2 दिन की एक वर्कशॉप हुई थी यहाँ, और उस हाँ यस डॉक्टर सिलपट हुए, उससे मैं इस काम को लेकर चलना शुरू किया। और फिर 2011 में मैंने ये पेपर लिखा कि क्या बॉटल नेक्स है, कहाँ हम लोग पेटेंट नहीं करा पाते हैं और क्यों नहीं करा पाते हैं, और पेटेंट ना होने की वजह से हमें क्या क्या नुकसान हो रहे हैं। ये कहानी तब से चल रही है और अभी ये हमारी अधूरी कहानी है, इसको पूरा होने में समय लगेगा। लेकिन तब जब आप डोर को नॉक करेंगे, किस डोर को? कंट्रोलर जनरल ऑफ द पेटेंट डिजाइन, कहाँ है ये ऑफिस? मुंबई में, ठीक है, पूरे भारत देश का, वहां से पेटेंट एलोकेशन होता है। तो वहां आपको नाम करने के लिए क्या करना चाहिए उस पर हमें बात करनी है। नेक्स्ट प्लीज। एक शुरुआत समझिए कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट कहते किसे हैं। तो स्लाइड यही है, आपकी टीम यही है टीचर्स की, आप लेकर पढ़ लीजिएगा क्योंकि टाइम बाउंड चलना है, और इसलिए मैं एक एक वर्ड या एक एक चीज को एक्सप्लेन नहीं करूंगा, जिसको कि इसको एक्सप्लेन करने में घंटों लगेंगे। और ये मैंने अभी लेक्चर तैयार किया, इसको डिलीवर किया था 29 सितंबर को, तो ये अभी हिट जा रहा था। तो मैंने सोचा यार, जब मैं अपने इंस्टीट्यूट में चल रहा हूँ तो क्यों ना वहाँ भी इसको एक बार रिपीट कर दो, कि जो स्पेसिफिकली मेरा टारगेट जो है, आप PG PhD वाले लोग हैं, ये तो सीनियर्स आ गए, आई एम फीलिंग ऑब्लाइज्ड। लेकिन मैं तो ये लिखा था अनूप भाई को, सॉरी आपके डायरेक्टर साहब को, कि मुझे सिर्फ बच्चे चाहिए और एक असिस्टेंट प्रोफेसर मेरे साथ छोड़ देना, ये मैंने बस लिखा था, और मुझे कोई नहीं चाहिए, ठीक है? बट ओके गुड, मेरे सीनियर पीपल आर हियर।
So intellectual property rights are the rights given to person over the creation of their mind, such as invention, literary, artistic work, design, symbol, names and the images used in pillar letters. में क्या है, दिमाग में ध्यान से लगा कर बैठ लो, आखिरी तक यही पूछता रहूंगा. कोई भी चीज है उसके पीछे क्या है, बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ा. ये पेटेंट के भी पीछे आधारभूत सिद्धांत क्या है, कॉमर्स, राइट. दूसरा क्या है, दे यूजली गिव द क्रिएटर एन एक्सक्लूसिव राइट ओवर द यूज ऑफ हिज हर क्रिएशन फॉर ए सर्टेन पीरियड टाइम. वो पेटेंट है. इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट अलग है, पेटेंट अलग है, और कॉपीराइट अलग है. इस सब के ऊपर अभी थोड़ा थोड़ा देख लेंगे. द मेन पर्पज ऑफ IPR इज प्रोटेक्ट द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट फ्रॉम अनऑथराइज यूज, इमिटेशन और थेफ्ट. क्या होता है, आप लोगों की थीसिस जमा करते हैं तो एक प्रोसेस बहुत जरूरी हो गई आजकल, जिसके क्या करते हैं, चेकिंग ऑफ प्लेजरिज्म, है ना. नहीं कराते हो क्या, कराते हो. कौन सा टूल यूज करते हो. अच्छा, वो तो एक हुआ, और कौन कौन से हैं, कितना परसेंट परमिसिबल है. बोल ही नहीं रहा कोई, क्या बात है, आज लंच नहीं मिला है क्या, या सब नवरात्रि का उपवास में हो, या गरबा करके थक गए हो. क्या परसेंट है, 10%. और अगर 11 हो गया तो रिजेक्शन. तो किस लिए है, या बिल्कुल सही, 11 हो गया तो रिजेक्शन, जमा नहीं होगी जैसे वो. ये थेफ्ट, कहीं का रोड़ा, कहीं का तिनका, कहीं का रोड़ा, भानुमती का कुनबा जोड़ा. थीसिस ऐसे भी लिख दी जाती थी, इधर से लाया, उस सीनियर का लाया, नीचे से लाया, पीछे से लाया, ऊपर से लाया, बीएचयू का लाया, जामनगर का लाया, लो थीसिस तैयार. तो इसीलिए वो सब रुका. नेक्स्ट प्लीज. आई एनकरेज क्रिएटिविटी एंड फॉर्मेशन. ठीक है, ठीक है, चलिए आगे देखें. कॉपीराइट क्या है, ट्रेडमार्क क्या है, अब इनको समझने की बात है. इसको समझाने के लिए फिर कभी मौका मिलेगा किसी फोरम पे तो समझाया जाएगा. मगर प्रश्न ये है, अगर जब मैं यहां पर था, नहीं कहूंगा, मैं तो यहां रहता ही हूं, ठीक है, तो हमारी जब क्लास होती थी बुधवार को 2:30 से 3:30, तो कोई भी सोता नहीं था उस दिन. ओल्ड पीजी वाज हॉस्टल में कोई सोता नहीं था, क्योंकि 2:30 बजे पहुंचना ही पहुंचना है. और रस वाले लड़के तो हमको दिन रात पानी पी के कुछ दिया करते थे संबोधन, ठीक है. तो मैं इसे क्लास में, मुझे एग्जांपल याद आया कि मुझे कुछ समझाना होता था तो मैं बोलता था ऐसे ही. अगर एक शब्द में दिल देता हूँ आपको, दिल दे नहीं रहा हूँ, शब्द दे रहा हूँ, ठीक है, तो दिल शब्द पर कितनी पिक्चरें बनी है जिनमें दिल है. दिल से शुरू करो. दिल, दिल तो पागल है, दिल वाले दुनिया ले जाएंगे. और दिल है कि मानता नहीं. और हाँ, सब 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 सब. तो ये क्या है, ये कॉपीराइट है. बहुत सारे लोग मुंबई में कुछ काम नहीं करते हैं, बैठ के सोचते रहते हैं. एक बढ़िया सा नाम आया, अल्बर्ट पिंटो को गुस्सा क्यों आता है, गए कॉपीराइट एक्ट में 15,000 में उसका रजिस्ट्रेशन करा लिए. तेरे बिन हम मर जाएंगे सनम, 15,000 दिया, कॉपीराइट ले लिया. अब उस पर 10 साल के बाद कोई फिल्म बनती है और प्रोड्यूसर कहता है हमें तो यही नाम चाहिए, तब कुणाल को वहां पर 5,00,000 रुपया देना पड़ेगा. अगर इनको जैसे कि है कहना कि नहीं हमको यही नाम यूज करना है, बाबा के साथ क्या हुआ, कोरोनिल आई, फेमस हुई. कोरोनिल के नाम पर चेन्नई में एक ऑलरेडी लोहे पर जंग छिड़काने वाली पेस्ट था, और उसने बाबा को पकड़ लिया कि कोरोनिल तो हमारा है, ठीक है. और बाबा कोरोनिल पर बिजनेस कर रहे थे, बाबा ने उसको हैंडसम अमाउंट पे किया, ठीक. हैंडसम अमाउंट. सो आप जो यहां बैठे रहते हो लखोटा लेक से लेकर के और उधर जो भी आपकी जगह हो पीछे शिव मंदिर या कुछ भी, ठीक है, बड़ी बड़ी
उत्पादकता पूर्ण जगह है ये, वहां से इस समय राष्ट्र का शासन चल रहा है। समझने वाले समझे, समझने वाले न समझे, ठीक है। सो कुछ भी आता है आपके दिमाग में, किताब का नाम आ जाता है, आपके थीसिस का टाइटल का नाम आ जाता है, आपके सब्जेक्ट में आपको किसी यंत्र का नाम आ जाता है, अरे 15,000 रुपए खर्च कर दो, जाके जामनगर के रजिस्ट्रेशन पे जाके सोसाइटी पे उसका कॉपीराइट ले लो और फिर देखो उस पर कि आपको कितने दिनों के बाद कितना डिविडेंड मिलता है। आई एम टॉकिंग सीरियसली टू यू। कोई भी एक प्रोफेसर गुरदीप सिंह जी का मैं नाम लूंगा, वो जब हम लोग ज्वाइन किए तो वो डीन थे, वो मुझे बुलाए और बोले कि एक काम करो, बड़ा अच्छा काम तुम कर रहे हो, शायद करता था, करता हूं भी, तो कहे कि एक डायरी लेके चला करो तुम, और उस डायरी में जो भी तुम्हारे दिमाग में आइडिया आया लिख लिया करो, उस डायरी में जो भी तुम्हारे दिमाग में आइडिया आया लिख लिया करो। क्यों? आइडियाज डाई फास्टेस्ट। अरे यार याद नहीं आ रहा, अभी तो था दिमाग में, अरे यार क्या नाम आया था याद नहीं आ रहा है, आइडियाज डाई फास्टेस्ट, तो उसको लिख लेना चाहिए। तो कोई भी चीज आपके दिमाग में आती है आप उसको लिख लीजिए, वो आपका भविष्य में कभी कॉपीराइट बन सकता है, राइट। आगे चलते हैं, पेटेंट बहुत सारा आप पढ़ लेंगे। ये ट्रेडमार्क क्या है? इट्रा का ट्रेडमार्क क्या है? IPGDR का ट्रेडमार्क क्या है? ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ दिल्ली का ट्रेडमार्क क्या है? NIDU का ट्रेडमार्क क्या है? BHU का ट्रेडमार्क क्या है? बहुत एग्जाम्पल दे दिए, समझ लेना। नेक्स्ट, इंडस्ट्रियल डिजाइन। अभी डॉक्टर बी एस प्रसाद थे यहां पर, उनको भवन के ऊपर 2 पेटेंट मिले। हम लोग जाया करते थे उधर वास्त पातन यंत्र के लिए अल्पेश कि डिजाइन बनवाने जाते थे ना, वो जो ITI है उधर, कि पातन यंत्र की कुछ डिजाइन बन जाए और उसको हम लोग कुछ नया काम करें। हमारे डिपार्टमेंट में एक अहियोर यंत्र बना था, यस डॉक्टर जोगन मोटा, अहियोर यंत्र मालूम है ना? खाली वाल्मीकि और कालिदास थोड़े ना पत्नी के नाम पर कुछ किए थे। हाँ, प्रोफेसर एच एस शर्मा जी ने वो यंत्र बनाया था और उनकी जापानी पत्नी का नाम अयोरा मोना वोनिस था, तो उन्होंने उस पर अयोर यंत्र बनाया था। हर नाम के पीछे कारण होता है, ठीक है। तो वो क्या है? इंडस्ट्रियल डिजाइन आप कर सकते हो, अपने अपने सब्जेक्ट के हिसाब से कर सकते हो, कुछ नया सोचो, कुछ नया करो। आगे चलते, जियोग्राफिकल इंडिकेशन, GI टैग। अखबारों में पढ़ा है GI टैग क्या होता है? GI टैग मांदनी साड़ी, GI टैग ऑफ जामनगर, हाँ, रिंगड़ा भरता हो GI टैग, लसन बटाटा काठियावाड़ी GI टैग, जो जिस एरिया में है प्रोमिनेंटली वो क्या है? GI टैग, उससे उसका एक्सपोर्ट बढ़ता है। तो GI टैग पर भी आपको अपने उत्पादों को लगाना चाहिए। ट्रेड सीक्रेट, जामनगर की एक ऐसी जगह बताइए जहां पर कि आप जाते हो उसके लिए कि वो वही बना सकता है, वो खाने की चीज चाहे पीने की चीज चाहे जो भी हो, दूसरा कोई नहीं बना सकता। हाँ मान लिया, अरे उधर एक वो तीर्थ स्थल, ये जामनगर एक पहला शहर है जहां की शमशान घाट भी टूरिज्म स्पॉट है, बाकी बनारस में है मणिकर्णिका घाट, ठीक है। तो ये वहां पे पीछे कोई थी एक दुकान जो कि नॉनवेज के लिए बहुत फेमस थी, नहीं जानते हो तो जाके आज पता कर लो, ठीक है। तो ये आपका ट्रेडमार्क सीक्रेट होता है, ये मेडिसिन में और सर्जिकल में नहीं चलता है। अगर कोई यूपी का है तो लखनऊ में टुंडे कबाबी है, बनारस का कोई है तो रसमलाई हो, तो जो ट्रेडमार्क सीक्रेट आता है, अरे ये महेश व्यास जी की वो क्या है, वो कचौड़ी, दैट इज अ ट्रेड सीक्रेट। महेश व्यास नहीं, अच्छे व्यास, तो उसका जो वो ट्रेड सीक्रेट है, ठीक है, वो ट्रेड सीक्रेट, ठीक। तो ये सारी चीजें आप किस कहां यूज कर सकते हैं, क्या कमाने के लिए, दिख रहा है ना, रोकड़ा,
ठीक, नेक्स्ट चलिए। अब पेटेंट जो असली है वो चाहिए तीन चीजें के लिए, नोबिलिटी, इन्वेंशन और इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन। ये तीन चीज होनी चाहिए जो आप कह रहे हैं कि सरकार से कि हमें इसका पेटेंट दे दीजिए और इसका जो भी कोई इसका उपयोग करेगा वो हमको पैसा देगा। तो सरकार तीन चीजों पर देती है आपको, थ्री थिंग्स मस्ट बी देयर, नोबिलिटी, दैट मस्ट बी नोबल, नो वन हैज डन प्रीवियस टू यू, इन्वेंशन द सेम थिंग, नोबिलिटी मीन्स इट्स complete something very much related to the society, that is the meaning of the name. Industrial application, that must be used for the commercial purpose. इधर ये क्या है, कोई बताएगा कोई भी जल्दी से कि उधर क्या पिक्चर दिख रही है? ये कोविड गाइडलाइन है जो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने दी थी। इसमें ढेर सारे फॉर्मूले थे, ढेर सारे स्टेजेस थी। क्या ये पेटेंट हो सकता है? क्या इसमें नोबिलिटी थी? क्या इसमें इन्वेंशन थे? क्या इसमें इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन था? सब था, लेकिन ये पेटेंट नहीं हो सकता है। मैंने इसलिए खाली आपके सामने दिखाया, इट वॉज हैविंग ए नोबल वर्क। पूरे पेंडेमिक में ग्लोबल सिस्टम के लिए आयुर्वेदा, इम्यूनिटी, व्याधि क्षमता की बात हो रही थी और ये मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने गाइडलाइन दी थी। इसमें कुछ प्रोसेस और प्रोडक्ट्स में भी चेंज किए गए थे, इन्वेंशन भी था। इसका इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन इतना रहा कि सीसीआरएस ने घर घर बांटा, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स ढेर सारी रही, लेकिन क्या इस किताब के फार्मूलों को पेटेंट मिला या मिल सकता है? आंसर इज बिग नो। व्हाई? पता करते हैं। नेक्स्ट प्लीज। एप्लीकेबिलिटी ऑफ आईपीआर एंड पेटेंट लॉज टू द ट्रेडिशनल नॉलेज। अब इसको मैं बिल्कुल नहीं पढ़ूंगा क्योंकि घड़ी मेरा साथ नहीं दे रही है। समय तो साथ दे रहा है लेकिन घड़ी नहीं दे रही है। ठीक है, इसको आप पढ़ लीजिएगा कि कैसे कैसे इसमें क्या चीजें हैं। पेटेंट अमेंडमेंट एक्ट 2005 में हुआ, उसमें प्रोसेस पेटेंट आया, प्रोडक्ट पेटेंट आया और पेटेंट किसके किसके चीजों को मिलेगी ये आप तो खुद देखिएगा। इसको अगर मैं अभी समझाने लगूंगा तो दिक्कत होगी मुझे और मुझसे ज्यादा होगी प्रोफेसर हेतन दवे को। नेक्स्ट, ये आयुर्वेदा क्या है? अरे ये क्या सवाल पूछ दिया आपने? पीजे मेहता हॉल में मैं पूछ रहा हूँ कि आयुर्वेदा क्या है, पागल हो गया हूँ क्या? नहीं, सेंसेशन है मेरे पास। क्या है आयुर्वेद? कभी आप कॉमर्स के टीचर्स के पास चले जाइए जहाँ कॉमर्स का कॉलेज हो, या सामने इरविन में चले जाइए, या इंटरमीडिएट आर्ट्स और हाई स्कूल के टीचर्स के पास चले जाइए और उनसे सिंपल यही सवाल पूछे कि जरा आयुर्वेद को परिभाषित करिए, आपको वो डिफिनेशन मिलेंगे कि आप सर पकड़ के बैठ जाएंगे। सही कह रहा हूं, बीइंग पार्ट ऑफ द बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, जब ये सब कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम दूसरी दूसरी फैकल्टीज में, इंस्टीट्यूट्स में होते हैं और वो सब टीचर होते हैं, सबके पास पीएचडी होती है। साइंस वाले हैं तो पीएचडी बॉटनी में है, पीएचडी केमिस्ट्री में है, पीएचडी सोशल साइंस में है, कॉमर्स में है, मैनेजमेंट में है, क्योंकि बिना पीएचडी के आप यूजीसी में टीचर बन नहीं सकते। और उनसे मैं जब जाकर पूछता हूँ पहला सेंटेंस के बाद बताइए व्हाट इज आयुर्वेद, बड़ी मजेदार डेफिनेशन आते हैं। कुछ है जड़ी बूटियों वाला है, वो गांव में होता है दादी चिंदानी के नुस्खों वाला, वो एक सिस्टम है। ये इसकी भी जानकारी अभी बहुत कम लोगों को, रिकॉग्नाइज्ड मेडिकल सिस्टम है, इसकी भी जानकारी भारत के पढ़े लिखे कम लोगों को है, लेकिन अब सिनेरियो बदल रहा है। तो द साइंस ऑफ लाइफ क्लासिकल 5000 ईयर, अभी एक शब्द एक बड़ा आजकल प्रचारित है, कौन सा? एविडेंस। अब इस पर फिर सोचिएगा कि कौन सा एविडेंस, चूहों वाला, उसके पीछे भाग रहे हैं ना हम सब लोग, या ऑब्जर्वेशनल थेरापेटिक्स जिसमें हमारी संहिताएं लिखी गई, या फिर रिवर्स फार्माकोलॉजी जिसके द्वारा एविडेंस क्रिएट किया जाए। ये सारे मैटर्स हैं, मैं सबको पेटेंट से जोड़ना चाहता हूं। इनमें से किस मेथड से आप जाएंगे तो आपको पेटेंट मिलेगा? एविडेंस बेस्ड से, या ऑब्जर्वेशनल थेरापेटिक से, या बेड टू बेंच, या बेंच टू बेड से? तो आपको पेटेंट मिलने की संभावना अभी शून्य है जब तक कि ये नियम बदलते नहीं है। ठीक है, आगे चलते हैं। ये क्या है आयुर्वेदा एक्ट, NIH, EU, हेल्थ ऑस्ट्रेलिया, इन जगहों पर आयुर्वेद की डिफिनेशन क्या है? आप में से पीएचडी वाले लोग पढ़े हैं कभी जाकर के इनकी साइट पे? NIH की साइट पर, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ की साइट पर आयुर्वेद की डिफिनेशन किस रूप में है, कोई जानता है?
वो शब्द होगा समाग्नि वाली, छोड़ दीजिए जरा, उस वस्तु की जो परिभाषा है वो तो याद की है आपने, बट NIH आयुर्वेद को कैसे डिफाइन किया है? यूरोपियन यूनियन में आयुर्वेद डिफाइन करने के लिए किन वर्ड्स का यूज है? हेल्थ ऑस्ट्रेलिया TGA थेरापेटिक गुड एडमिनिस्ट्रेशन आयुर्वेद को किन शब्दों में डिफाइन करता है? हैव यू सीन इट? नहीं देखा है तो आज जाके देख लीजिएगा, वो पीछे वो फोटो लगी हुई है उसमें दिया हुआ है, और उनकी आयुर्वेद के डिफिनेशन आप देखिए और फिर अपने आप को दोनों को टैली करिए, तो आप पाएंगे कि हमें अभी काम करना बाकी है, राइट? वॉटसन कमीशन अगर याद हो किसी को तो हम बोला करते थे 2002-03 में, नहीं आगे चलते हैं। आयुर्वेदिक थेरापेटिक्स क्या है? ट्रीटमेंट ट्रेजर ट्रोव है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, कॉपीराइट, पेटेंट, आयुर्वेदा डॉक्ट्रिन, प्रोसीजर्स ऑफ पंचकर्म, इक्विपमेंट यूज देयर इन, सीक्वेंस एंड द कॉन्सिक्वेंस। आपको इसमें से पेटेंट कहां मिल सकता है? एक चीज समझ लीजिए और ये बहुत अच्छा है, कोई भी मेडिकल ट्रीटमेंट या प्रोटोकॉल कि इस दवा के लिए, संधिवात के लिए, आमवाद के लिए, ज्वर के लिए, कामला के लिए, पांडू के लिए, हृदय रोग के लिए, इस प्रोटोकॉल से ये दवा दी जाएगी, उस पर किसी को पेटेंट नहीं मिलेगा। कोई सर्जिकल ऑपरेशन नया कर एक नई टेक्निक निकालता है, प्रोफेसर साहू का नाम आप लोगों ने सुना होगा, थोड़े दिनों पहले वो इसी पोडियम पर थे पद्मश्री के बाद, वो एक नई टेक्निक निकाले थे PG देशपांडे साहब से अलग चार सूत्र के लिए। उनको पता चला कि मैं थोड़ा पेटेंट के बारे में रुचि रखता हूँ, 2007 में मैंने BHU ज्वाइन किया था, 2008 में मुझे बुलाए और बोले कि आनंद मेरी नई टेक्निक है, इसको मैं पेटेंट करना चाहता हूँ। मैंने कहा सर नहीं होगा, नहीं हो सकता, कोई भी सर्जिकल प्रोसीजर पेटेंट नहीं हो सकता, कोई भी मेडिकल प्रोटोकॉल पेटेंट नहीं हो सकता। आई एम टॉकिंग अबाउट द एलोपैथी 2, होम्योपैथी 2, यूनानी 2, नॉट ओनली द ट्रेडिशनल नॉलेज आयुर्वेदा, ओके? और ये ह्यूमैनिटी के लिए अच्छा है, ओके? इसीलिए गवर्नमेंट इसको कोई पेटेंट नहीं देती है। डॉक्ट्रिन्स पर भी आप पेटेंट नहीं ले सकते हैं, डॉक्ट्रिन्स पर आपने टिप्पणी किया आपको कॉपीराइट मिलेगा। चरक सुश्रुत के दार्शनिक मौलिक तत्व देकर के एक नई किताब मौलिक सिद्धांत विभाग छाप के उस पर कॉपीराइट मिलेगा, पेटेंट नहीं मिलेगा, राइट? आगे आप चलिए, प्रोसीजर आप पंच कर, यहां आपको पेटेंट मिल सकता है अगर आप चेंज किया है आपने कोई भी क्रम, और यदि आपने इक्विपमेंट चेंज कर दिया है आपको पेटेंट मिलेगा। बमन कर्म के लिए 2 पेटेंट डॉक्टर BS प्रसाद को अभी पिछले साल मिला है। तो जो भी आपके शास्त्रीय इक्विपमेंट है किसी भी काम में आते हैं, अगर आपने वहां डिजाइन चेंज की है और उसको एस्टेब्लिश कर दिया है आपको पेटेंट मिलेगा, राइट? आगे चलते हैं, इक्विपमेंट आ गया। अब सीक्वेंस एंड कॉन्सिक्वेंस मैंने इसलिए थोड़ा सा लिखा है कि इसमें आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है पेटेंट लेने के लिए, क्या क्या है उसके लिए फिर कभी, नहीं तो यहाँ हमारे सभी साथी बैठे हुए हैं आपको बताएंगे लोग कि आपका कोई पब्लिकेशन नहीं होना चाहिए, पब्लिक डोमेन में नहीं जाना चाहिए, आप फाइल करेंगे फिर उसको, प्रोसीजर्स हैं उसके 5-6 स्टेप्स हैं, ठीक है? उधर देखिए उस किताब को, क्या चिकित्सा वाले यहाँ पर कितने लोग हैं जरा हाथ खड़ा करेंगे, अरे हाथ खड़ा करो, देखें क्या चिकित्सा से कितने लोग हैं, द फेस ऑफ आयुर्वेदा, PG PhD कोई नहीं है, हाथ खड़ा करने को शर्मा क्यों रहा है, सवाल नहीं पूछूंगा। अच्छा चलो ठीक, सब एक दूसरे का मुंह देख, इसको डाउनलोड कर लेना, लिंक यहाँ दिया हुआ है, जिंदगी की सबसे अच्छी किताब है, जिस दिन डाउनलोड कर लोगे मुझे याद करोगे। ये मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने 1800 पेजेस का ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल पब्लिश किया है हर डिजीज के लिए। वैद्य मनोज नेसरी इसके चीफ एडिटर हैं, जामनगर से भी लोग कंट्रीब्यूटर हैं इसमें, जानते थे, देखा था। ये मिनिस्ट्री ने इतना खर्चा किस लिए किया था कि मैं भाषण में आके दिखाऊं, आप क्यों नहीं जानते थे इस बात को, और क्यों नहीं इस किताब को आप पढ़ते हैं और फॉलो करते हैं? फॉलो मत करिए, आप अपना विजन लगाइए, लेकिन ये किताब तो आपकी एक स्टैंडर्ड गाइडलाइन है ना, जो आपके यहाँ के भी टीचर्स ने कंट्रीब्यूट किया है, जानना चाहिए। और ये आयुर्वेद में आया जब मॉडर्न के भी एक ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल है जो FMC ने पब्लिश की है, आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेजेस ने उनकी भी, और ये आयुर्वेद की है, दैट्स रियली वेरी गुड बुक, और ये हर के पास होना चाहिए जो आज आयुर्वेद में एक निष्णात चिकित्सक बनना चाहता है। आपको एक गाइडलाइन मिलेगी इससे,
आपके इतने सारे प्रोफेसर सीपी शुक्ला जी के भी अनुभव इसमें मिलेंगे, प्रोफेसर यदुनंदन उपाध्याय जी के भी अनुभव इसमें मिलेंगे, प्रोफेसर राजेश्वर दत्त शास्त्री के अनुभव मिलेंगे, क्योंकि उनके शिष्यों ने यह सब लिखा है। तो इस किताब को आप देखिए और फिर उस पर पेटेंट नहीं मिलेगा। तो हर चीज पेटेंट के लिए थोड़े करते हैं, अभी मैं आपको बताऊंगा कि पेटेंट कहां मिलेगा। नेक्स्ट चलिए, अगला फार्मास्यूटिक्स, जिसके हम लोग भी जानते हैं, सारे लोग इधर बैठे हुए हैं, सबसे ज्यादा पेटेंट हमें मिल सकता है। क्या कहा हमने, हम कर क्या रहे, अभी परेशान हो गए, ठीक है। पेटेंट की अगर सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी है आयुर्वेद में, डिप्टी डायरेक्टर साहब, तो हम लोगों के पास है, ठीक है। चलिए, क्लासिकल आयुर्वेदिक ड्रग्स, पेटेंट प्रॉपर्टी आयुर्वेदिक ड्रग्स, सेक्शन 3A(h) में जो पेटेंट शब्द आया ना, वो कंफ्यूजन वाला है, उसका पेटेंट से कोई लेना देना नहीं, वो कॉपीराइट हो रहा है। नोबेल ड्रग डिलीवरी सिस्टम, न्यू डोजेस फॉर्म, अपॉर्चुनिटीज फॉर पेटेंट, प्रोसेस पेटेंट, प्रोडक्ट पेटेंट, फॉर्मुलेशन पेटेंट, प्रोडक्ट बाई प्रोसेस पेटेंट और क्लेम, ये ढेर सारी चीजें। देखिए वहां कुछ भी नहीं था, वहां तो सब रिस्ट्रिक्शंस है, आप मेडिकल सर्जिकल प्रोसेस पर पेटेंट नहीं ले सकते, यहाँ आप पेटेंट हर स्टेप पर ले सकते हैं। आपको स्किल होनी चाहिए, आपका एक फार्मूला है सीटोप्लाज्म, सबसे सिंपल फार्मूला, उसमें दो इंग्रेडिएंट चेंज कर दीजिए, उसका बिना पैसा लिए मैं क्यों बोल रहा हूँ। नहीं नहीं, मैं BHU में भी नहीं लेता हूँ, यूनिवर्सिटी से मैं बार बार अपने यूनिवर्सिटी को लिख रहा हूँ कि मुझे कंसल्टेशन फीस अलाउ करो, कहीं नहीं रही है, दो तीन बार मैं लिख चुका BHU को, और अभी सीनियर प्रोफेसर का मैंने फॉर्म भरा तो उसमें कॉलम था कंसल्टेशन, मैंने वही लिख के चिट्ठियां लगा दी हैं उसमें। रियली आई जस्ट इनक्लोज माई लेटर्स विच आई रोट टू द रजिस्ट्रार BHU फॉर द परमिशन फॉर द कंसल्टेंसी, और मैंने लिखा उसमें कि डाबर, वैद्यनाथ, मुल्तानी, आयुर्वेदशाला कुटकल, ऑल आर माई क्लाइंट्स एंड दे आर ऑलवेज डिस्कस विद मी ऑफ दिस पॉइंट और दैट पॉइंट, बट आई कांट शो यू वेयर इज द कंसल्टेंसी प्राइस, एनी तो लेकिन नहीं बोलूंगा, अब चुप हो जाता हूँ, ठीक है। अरे 5 मिनट बोलने का 25 लाख रुपया ले लेते हैं कपिल सिब्बल, तो क्या हम उनसे कम है। क्या आयुर्वेद का आदमी पोकट में ही बोलने के लिए है खाली, हमें अपनी वैल्यू पहचाननी होगी, ठीक है। सो हियर इज अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटी, आप एक नया इंडिकेशन दे दीजिए क्लासिकल फार्मूले का, जो किसी भी किताब में ना हो, शेड्यूल फर्स्ट की 54 किताबों में से आपको पेटेंट मिलेगा। नया इंडिकेशन दीजिए जो किताबों में ना हो, आप फार्मूला बदल दीजिए, बनाने का ढंग बदल दीजिए, जो चूर्ण है उसको कैप्सूल में करिए, इंग्रेडिएंट चेंज कर दीजिए। भाई भूमि का प्रभाव है, बच्चों के लिए ही तनख्वाह मिलती है, इसलिए बच्चों के सामने बिल्कुल बोलो, ठीक है। कंपनी के लोग आते थे, उनको पहले मैं फ्री कंसल्टेशन दे दिया करता था, अब नहीं देता हूं, सही बता रहा हूं। खाओ गगन रहो मगन, कितनी फीस ली थी, एक टैग है ना, खाओ गगन रहो मगन, 20 लाख रुपया लिया था, बिलीव इट, एक लाइन लिखने का 20 लाख रुपया लिया था उसने कॉपीराइट में। अभी राजकोट में गया था जब यहां था मैं, और ऐसे कुछ पूछा बान वालों ने, मैंने बोल दिया, एक आदमी बुला के कह रहा था जो कंसल्टेंट है, आपने मेरे 50,000 रुपए का नुकसान कर दिया। ट्रू पिक्चर थे उस समय के लोग, कहा कि इसका मैं बताता इनको तो 50,000 रुपया लेता, बैक 2001, ठीक है। लेकिन मास्टर जो है ना, कभी सामान्य नहीं होता है? शिक्षक कभी सामान्य नहीं होता। चलिए, तो ये चीजें हैं, अपॉर्चुनिटी सबसे ज्यादा यहां है, प्रोसेस पेटेंट की, प्रोडक्ट पेटेंट की, और उस पर आप जो भी क्लेम कर रहे हैं। अभी कल की घटना है, एक थीसिस चल रही है मध्यांतारी वातारी तेरे के सेडेशन की, हमारे ही सहयोगी है वो लड़की, मैं कभी भी छात्र नहीं कहता, आप पूछिएगा किसी से भी, तो मैं हमेशा अपने PG PhD को को लर्नर करता हूँ। आई नेवर से दे आर माई स्टूडेंट, आई ऑलवेज से दे आर माई को लर्नर राइट फ्रॉम 2000 व्हेन आई ज्वाइन हियर।
बिकॉज हम थोड़ा पहले पैदा हो गए तो हम बहुत बड़े विद्वान हो गए. अरे गूगल ज्ञान तो सबके पास है, हमारे पास थोड़ा अनुभव ज्यादा है बस और कुछ नहीं, क्योंकि हम आपसे पहले पैदा होते हैं इसीलिए, और कोई दूसरा विशिष्ट कारण भी नहीं है. तो उसने कहा कि सर ये इस बीमारी में बहुत अच्छा काम कर रहा है. तो मैंने कहा पूरे किताबों को ढूंढ डालो, अगर ये फलश्रुति में नहीं है इस फार्मूले के, तो हम इस पर पेटेंट फाइल करेंगे. ठीक है डॉक्टर साहब फिर, और यदि ये फलश्रुति में है तो हम पेपर पब्लिश करेंगे. ठीक है, अगर ये फलश्रुति ऑलरेडी दी हुई है किसी किताब में तो हम अय्या के आयु केस में पेपर पब्लिश करेंगे, और अगर फलश्रुति ये वाली नहीं दी हुई है किसी भी शास्त्रीय किताब में तो हम पेटेंट फाइल करेंगे. नेक्स्ट चलते हैं. वो सर वो पिछली साइड पर डिविजन थे, पढ़ लीजिएगा उनको. तो भाई देयर इज ए नीड ऑफ रिसर्चेज इन आयुर्वेदा. क्यों भाई रिसर्च आयुर्वेद में क्यों कर रहा है, क्या काम नहीं चल रहा है? इतना सब आचार्य मेहनत करके गया उससे काम नहीं चल रहा है? चल रहा है, लेकिन रिसर्च चाहिए, इसलिए चाहिए. पढ़ लीजिए. टू डेवलप न्यू ड्रग्स फ्रॉम द आयुर्वेदिक डॉक्ट्रिन, टू जनरेट डाटा फॉर द क्वालिटी एश्योरेंस, टू इंश्योर सेफ्टी प्रोफाइल, थेरापेटिक इफेक्ट, और नीचे ग्लोबलाइजेशन ऑफ आयुर्वेदा पढ़ लीजिएगा. रिवील द न्यू फार्माकोलॉजिकल एक्शन, इसको इसके लिए एक वर्ड दिया जाता है न्यू पर्पजिंग. आप व्याघ्री हरितिकी का न्यू पर्पजिंग करिए, आप अर्जुन अरिष्ट का न्यू पर्पजिंग करिए, आप इच्छा वेदी रस का न्यू पर्पजिंग करिए, अगर आप सक्षम हो ये करने में तो करिए. नेक्स्ट. सो कौन करेगा ये रिसर्च, ईमानदारी से बताइए, ये पूरी बायोमेडिकल रिसर्च खाली आप अकेले कर सकते हैं, हाँ या ना? बहुत ईमानदार. क्या ये खाली कोर साइंटिस्ट लोग कर सकते हैं आयुर्वेद वाली रिसर्च, हाँ या ना? ना, वो भी नहीं कर सकते. फिर वही आएगा कि गजपुट क्या होता है, तो जिसमें एक हाथी घुस जाए वही गजपुट होता है. और रॉबर्ट सेपर यही किया था, एक लड़की को बना लिया बीएमएस लड़की को अपना को आथर और दही मारा सत्यानाश कर दिया पूरे आयुर्वेद का. रॉबर्ट सेपर का नाम सुना है? नहीं आपने तो सुना है, पीछे वाले बोस्टन यूनिवर्सिटी में थे, आयुर्वेद का सबसे ज्यादा नुकसान करने वालों में से एक. ओनली बायोमेडिकल साइंटिस्ट ना, वो भी नहीं कर सकते. कोर एंड बायोमेडिकल साइंटिस्ट बिल्कुल नहीं, हमारे रसशास्त्र बायोमेडिकल क्या करेगा? हमको तो स्पेक्ट्रोस्कोपी चाहिए, हमको तो स्ट्रक्चर चाहिए. तो सही कॉम्बिनेशन कहाँ बनता है? नीचे आयुर्वेदा कोर एंड बायोमेडिकल साइंटिस्ट. तो कोर और बायोमेडिकल वाले क्यों आएंगे आयुर्वेद में? ये आयुर्वेद वाले अपनी इंफियोरिटी कॉम्प्लेक्स छुपाने के लिए क्यों उनसे बात करेंगे? यहाँ तो बड़ी बड़ी बात करेंगे, पीजी पीएचडी वालों को लाइन लगा देंगे, और जब एक साइंटिस्ट आ जाएगा तो उनसे आवाज ही नहीं निकलेगी. प्रोफेसर साहब जी है ऐसा, ठीक है ना? क्यों? तो वो पढ़ लीजिएगा, वो पेपर बहुत शानदार है. नेक्स्ट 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 नेक्स्ट. क्या कुछ पैसा वैसा मिलता है आयुर्वेद में रिसर्च करने पर? क्यों भाई, इटरा ने बहुत सारे रिसर्च किया है, पीजी टीआर ने, किसी को कुछ मिला कि एक पटगिरी जी, कौन सी कॉलोनी है आपकी, क्या नाम है उसका? उसमें तो आपने लोन से मकान लिया है ना, उसमें कोई दिक्कत नहीं है. मतलब कोई प्रोजेक्ट का हिस्सा किसी को बहुत बेनिफिट मिला हो और वो अपना महल खड़ा कर दिया हो जामनगर में. जेब से जाता है, जेब से जाता है ना, बिल्कुल सही. तो जेब से क्यों जाता है? एक एंथ्रेक्स का टीका बनाने का जो पेटेंट मिला था हमारे भूतपूर्व वाइस चांसलर जेएनयू के प्रोफेसर आर के भटनागर को, राकेश भटनागर को, वो 10 करोड़ रुपया मिला था. आयुर्वेद से आप बताइए कि किसी को आजकल 10-50 हजार से ज्यादा मिला है क्या? पुष्पम पत्रम नारियल दे के नारियल दिया, वो भाई बहुत बड़ा सम्मान हो गया. अरे मैं इसी मंच से नीचे उतरा था, पुरानी बात आ रही है, पारस वाले हरिशंकर शर्मा सर वहां बैठे थे, वो एक अलग सम्मान है. तो मैं पहचान रहा था कि वही है. यहाँ पर मैंने उनका चरण स्पर्श किया, बोला ऐसे नहीं ऐसे, और ऐसे बूढ़े शेर में बना का दम था भाई, ऐसे उठा ऊपर उछाल दिए. अब तक तुम्हारा नाम सुना था, वाह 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 क्या बात है. तो हम लोगों को यही मिलता है. तो ये सब जो हम लोगों का है ना, वो चाहिए नेम फेम कॉर्पोरेट. अब पता नहीं डॉक्टर जोबन नीरी में कितना क्या हुआ मुझे पता नहीं, नोरी ना कि नीरी, नोरी नोरी
नहीं नहीं बताना मत है, इनकम टैक्स वाले आ जाएंगे। सो ये लोग क्यों नहीं काम करते हम लोगों के साथ? पढ़ लीजिए, पढ़िए, 5 मिनट दीजिए, क्यों नहीं ये लोग हम लोगों के साथ काम करते? इनको कुछ नहीं मिलता है। और यही अगर ये साइंस में चले जाए तो इनको बहुत कुछ मिलता है, मगर ये आयुर्वेद में काम करते हैं तो अपने क्षेत्र में गैर बिरादरी में घोषित कर दिए जाते हैं। हम अपने स्टूडेंट्स को जब भेजते हैं बीएचयू के दूसरे डिपार्टमेंट्स में और पीएचडी में को गाइड बनाने के लिए, मैक्सिमम साइंटिस्ट मना करते हैं, क्योंकि वहां एक सीट जाती है पीएचडी में, उनकी एक सीट कम होती है, वो देना नहीं चाहते आयुर्वेद को रखकर। एमडी में लपक के लेते हैं क्योंकि उसमें उनकी सीट नहीं जाती है, तो एमडी में गाइड बनने को तैयार है, मगर पीएचडी में कोई गाइड बनने को तैयार नहीं है, क्योंकि उनकी पीएचडी प्रोड्यूस में आयुर्वेद की पीएचडी का कोई महत्व नहीं है उनके प्रमोशन में। भारत सरकार रूल बदले। नेक्स्ट, क्यों है रीजन, क्यों नहीं साइंटिस्ट लोग हम लोग के साथ काम करते हैं? ये देखिए, नो रिकॉग्निशन ऑफ रिसर्च बेस्ड ऑन फॉर देम आईसीएमआर सीएसआईआर के जो साइंटिस्ट हैं जिनके पास पेटेंट्स की लाइन लगी हुई है, कोई रिकॉग्निशन नहीं है, कोई उनको प्रमोशन अपॉर्चुनिटी नहीं है। और तो और फॉर्म भरते हैं जब उसमें अगर आयुर्वेद का पेपर लगाते हैं तो जो रेफरी होता है ना उनका कोर साइंटिस्ट वाला, उसको किनारे रख देता है, इट इज नॉट रिलेटेड टू द सब्जेक्ट, राइट। आयुर्वेद में एक सज्जन है क्रिया शरीर में, भारी नाम है, उन्होंने टीचिंग एजुकेशन ऑफ आयुर्वेदा पर पेपर पब्लिश किया। जब उनका वही जो आज सीएएस वाला प्रमोशन हुआ है ना, तो जिस सीएस के प्रमोशन के लिए उनकी फाइल गई तो उनका वो पेपर जो कि टीचिंग एजुकेशन इन आयुर्वेदा बाहर कर दिया गया, वही है वो, ठीक है। वो बाहर कर दिया गया, उसके नंबर उनको नहीं दिए गए। मैं और डॉक्टर मंदीप बात कर रहे हैं, ठीक है, तो वो नंबर नहीं दिए गए उनको। तो ऐसा ही साइंस वालों के साथ होता है, वो जब आयुर्वेद वालों का पेपर जब उनका होता है तो बाहर कर देते हैं, तो क्यों करेगा हमारे साथ काम? तो नो जेन्युइन मॉनेटरी बेनिफिट्स बिल्कुल नहीं है, नो फंड डेवलपमेंट के लिए हमारे पास बिल्कुल नहीं है, पीएचडी स्कॉलर तक तो मिलते नहीं, इलाइट कॉलेज इन आयुर्वेदा डोमेन टू मैच सिंसियरिटी, ये जरा पढ़ लीजिए। तो मैं आत्मनिरीक्षण के लिए कह रहा हूँ, हम में से बहुत सारे लोग चंद्रयान गगनयान की तरह से काम नहीं कर पाते। एक है बंदा रसास्त्र में प्रशांत बेडकर, मुकाबला नहीं है, ठीक है। तो वो पैशन अगर आ जाए कि नहीं वो उस तरह से ही काम करना है तो मजा आ जाए। बैठा है क्या वो? ठीक, तो वो गजब, ठीक है। तो आज अब तो इंटरव्यू के बाद बोली जा सकती है, अब तो पब्लिक डोमेन में है। आज मैंने उनको बहुत समझाया कि भाई ऐसे मत बोला कर, ठीक है। सो एक्सेप्शंस नेवर मूव, एक्सेप्शन नेवर मेक रूल्स। आपको पैशन से काम करना होगा और तब आपको पेटेंट मिलेगा। हो सकता है प्रशांत को एक दिन मिले। नेक्स्ट, इन्विटेशन इनिशिएटिव, ये क्या है सर? जो हम लोगों को चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट चाहिए, स्कॉलरशिप वगैरह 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 वगैरह। नेक्स्ट, एक पीछे आना भाई, ये रिक्रूटमेंट रेफरेंसेस कहाँ? साइंस में। और इसके लिए गुजरात आयुर्वेद यूनिवर्सिटी तो रूल बनाएगी नहीं, एससीएसएम तो रूल बनाएगी नहीं, इसके लिए रूल कौन बनाएगा? मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी। वो कब बनाएगी? जब पीएमओ बनाएगा, ठीक है। तो जब तक उनके लिए ये सब चीजें नहीं की जाएंगी, हमारे यहाँ रिसर्च उनके द्वारा नहीं होगी, तो पेटेंट के द्वारा। नेक्स्ट प्लीज। सो कंटेम्परेरी प्रोविजन फॉर द इंडियन लॉज, अभी दोनों लाइन जरा खुद पढ़ लीजिए, स्ट्रांगली सपोर्टिव, किसके लिए? प्रोटेक्ट एंड प्रमोशन के लिए, ट्रेडिशनल लॉज। नीचे क्या है? एब्सोल्युटली नॉट सपोर्टिव। तो कभी कभी होता है ना, होम करने में क्या होता है, आगे बोलिए, होम करने में हाथ कुछ नहीं जानते, क्या बोल नहीं रहे हो, होम करने में हाथ जलता है। टिकट ये बना कि ये प्रमोट प्रोटेक्ट करेगा कि इंडियन नॉलेज को कोई एक्सप्लॉइट नहीं कर पाए, लेकिन इसके कुछ पहलू ऐसे हैं जो अब हमारी प्रोग्रेस को रोक रहे हैं, तो हमें उसमें अमेंडमेंट करना चाहिए। भारतीय दंड संहिता में अमेंडमेंट हो गया ना, पता है कि नहीं पता है? अब आप 420 किसी को नहीं कह सकते हैं,
उसके लिए आपको 117 करना पड़ेगा, आदत बदलनी पड़ेगी। 420 वाली जो धारा थी, अरे वो तो 420 है, बोलते थे ना आप लोग, हम लोग सभी लोग, किसी आदमी का परिचय एक शब्द, अरे वो 420 है। तो 420 आईपीसी में थी जो चीटिंग करता है और उसके ऊपर मुकदमा होता है, वो थी धारा 420, कोई नंबर नहीं था, वो लकी नंबर, ठीक है। वो क्या चेंज हो गया, अब जब पास हो जाएगा पार्लियामेंट से तो आप कहेंगे वो 117 है, प्रोपोगेट होने में टाइम लगेगा, ठीक है। तो ये टिकट डील का भी वही हाल है, टिकट डील अब हमका हमारे लिए ऑब्स्टेकल क्रिएट कर रहा है। नेक्स्ट प्लीज, ये सारे ऑब्स्टेकल्स हैं, जल्दी जल्दी पढ़िए। मेडिकल सर्जिकल प्रोसीजर नहीं हो सकते तो इसको तो बिल्कुल नहीं है, एनी सिग्निफिकेंट इन्वेंशन डिफरेंट। आगे चलिए, इनर्सिया हम लोगों में है, और मैं गलत नहीं हूँ, पूरे गंभीरता से कह रहा हूँ, जड़त तो है। आयुर्वेद में भव्यता तो बहुत बढ़ गई, दिव्यता नहीं आ रही है, बजट 5 गुना तो हो गया है, इंफ्रास्ट्रक्चर जब हम लोग के तो ये पीजे मेहता हॉल नहीं था, हम लोग गर्मी में तपते हुए ऊपर वाले हॉल में सेमिनार किया करते थे। भव्यता बहुत बढ़ गई है पूरे जगत में, पूरे विश्व में, मतलब पूरे भारत में। दिव्यता उसको कहते हैं ज्ञान को, वहां अभी थोड़ा कम है। लैक ऑफ अवेयरनेस, देखिए आपको पता ही नहीं, ढेर सारी मैंने चीजें पूछी, और जबकि आप जानते हैं कि आप MO, RO, CGHS, CCRS बिना मेडिकल ऑफिसर, अब तो असिस्टेंट प्रोफेसर का भी जयपुर में टेस्ट हो रहा है, सब थ्योरेटिकल ऑब्जेक्टिव टीचिंग मेथोडोलॉजी ये सब शुरू हो गया है, एक दिन यहां भी होगा, और आप बचते हैं कि नई गाड़ी कौन सी लेनी है, पीछे वाले पीजी पीजी वाले, इधर वालों के पास तो सकती है, मतलब आई मीन टू से कि आप अपने आप को थोड़ा कंसंट्रेट करिए। आप बचते हैं कि अरे एलन सोली में कौन सा नया ब्रांड आया है, कौन सी डिजाइन आई है, तो उसको थोड़ा पीछे छोड़िए। लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, लैक ऑफ इंसेंटिव देना चाहिए। नेक्स्ट प्लीज, ये गवर्नमेंट की पोजीशन है, बीच वाला जरा कुछ देख रहा है, तो कोई छात्र अगर पढ़ के बोलेगा तो मुझे कसी होगी, कोई भी अतुल तुम ही खड़ा हो तो पढ़ के बोलो, दिख रहा है बीच वाली स्लाइड, 761 आयुर्वेदा पेटेंट्स फाइल्ड इन 3 इयर्स, ओनली 86 आर ग्रांटेड। 3 साल में 700 से ज्यादा पेटेंट आयुर्वेद के लोगों ने फाइल किए, मिले कितने, परसेंटेज कितना हुआ, 12%। तो ये हमारा रेशियो है, वहीं TCM वाले चाइनीज मेडिसिन वो 50% से ऊपर है। तो हमारी कमी क्या है, हमारे हमारे यहाँ टैलेंटेड लोग हैं, इन्वेंशंस कर रहे हैं, लेकिन ये हमारा नियम रोक दे रहा है पेटेंट मिलने पे, जो वर्तमान का नियम है, पेटेंट एक्ट 1970, जो पेटेंट एक्ट 1911 में आया, अमेंडमेंट एक्ट 2005, अब तो एक और अमेंडमेंट आ गया 2017, इनमें अभी आयुर्वेद को प्रोटेक्शन नहीं मिला है, और हम लोग जो ये मुहिम चला रहे हैं जिसमें आप सब आज शामिल हो गए कि नहीं आपको यहाँ प्रोविजंस देने होंगे, तो फिर ये हमारी रेशियो भी बढ़ेगी। ऐसा नहीं कि हमारे यहाँ लोग मानसिकता से मानसिक रूप से कमजोर है और नया कुछ नहीं सोच पा रहे, बहुत नया सोच रहे हैं, आप खुद देखिए अपने अपने शहरों में कितने आयुर्वेदिक चिकित्सक नए तरीके से काम कर रहे हैं, लेकिन उनको पेटेंट नहीं मिल रहा है, नियम रोक रहे हैं। नेक्स्ट प्लीज, सो गवर्नमेंट स्टेट होना चाहिए, अभी न्यूज आई थी थोड़े दिनों पहले, हिंदी में क्या लिखा हुआ है, ये गीता प्रेस का नाम सुना है ना, गीता प्रेस खूब सारी किताबें निकलती है, अमेजन वाला गीता प्रेस की किताबें बेच रहा था, उसका पैसा नहीं दे रहा था, कह रहा था कि ये तो पब्लिक डोमेन में है, मुकदमा हुआ, अमेजन हारी और गीता प्रेस को रॉयल्टी देनी पड़ी, कॉपीराइट, ये पिछले महीने का केस है। नेक्स्ट, प्रोग्रेसिव पाथ क्या है, ये देखिए चाइना, कोरिया, जापान, उनका ये सब शेड्यूल है, टाइटल्स है, वो काम कर रहा है, पेटेंट उनके यहाँ मिलता है ट्रेडिशनल मेडिसिन पर। नेक्स्ट चलिए, ये फ्यूचरिस्टिक फ्रेमिंग है, कैसे हो सकता है, वो हेडिंग पढ़ रहे हैं ना आप, क्या है, कॉल टू अमेंड पेटेंटिंग लॉज इन बूस्ट रिसर्च इन आयुर्वेदिक मेडिसिन, टाइम्स ऑफ इंडिया है ये, बाय द वे आयुर्वेद का एक छोटा सा सेवक ही इसको लिखा था, और टाइम्स ऑफ इंडिया के नेशनल एडिशन में आया था। ये लड़ाई मेरी आज की नहीं है, मैं 2002 से ही चल रहा हूँ, और इस पर जहाँ मुझे मौका मिलता है मैं आपको सेंसिटाइज करने की कोशिश करता हूँ। ये टाइम्स ऑफ इंडिया की कवरेज है जो कि
फिर लूटिंग हुई और ढेर सारी चीजें हुई। ये गवर्नमेंट का ये एक और नया पेपर, नेक्स्ट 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 ये देखिए, ये जो है IIM बंगलोर ने स्टडी की है आंध्र प्रदेश में कि किस तरीके से वहां नए इंटीग्रेटिव मेथड से और पेटेंट करा करके उनके हेल्थ केयर को बढ़ाया जा सकता है। इसका डिटेल आप पढ़ लीजिएगा, वो हमारी संस्था है जो पेटेंट बंबई वाली ऑफिस। नेक्स्ट, मैं जल्दी खत्म करना। ये आप देख रहे क्या है इधर इधर, एक जैसे आप थीसिस जमा करते हैं ना, 450 पेज की थीसिस है केरला यूनिवर्सिटी की। व्हाट इज द थीसिस टाइटल, रहेगी तो यहीं पर पढ़ लीजिएगा, द मार्केटिंग ऑफ द पेटेंटेड आयुर्वेदिक मेडिसिन इन केरला। इस पर थीसिस हो रही है, करने वाला इंस्टीट्यूट मैनेजमेंट का है, कोई आयुर्वेदिक इंस्टीट्यूट नहीं है। 450 पेजेस थीसिस, ठीक है डॉक्टर सबने, अवेलेबल है। इस पर 2-3 हफ्ते आप लोग डिस्कशन करिए डिपार्टमेंट में। हेड साहब कहाँ हैं, इधर बैठे, ठीक है। डिस्कस ऑन इन दिस लिंक मैंने दे रखा है, मिल जाएगी राइट, कि कितना पेटेंट मेडिसिन का मार्केट कैसे कैसे है, सब इसमें दिया हुआ है। और इनको जरा पढ़ा करिए, IP मंथन, IP न्यूज लेटर, सब मुंबई वाली साइट पर फोकट में फ्री में मिल रहा है, बस डाउनलोड करिए पढ़िए। नेक्स्ट, ये पेपर्स है जो TKDL और ICF में छपे हुए हैं, देख लीजिएगा कि भारत सरकार सोच रही है वाकई, ऐसा नहीं है कि अब सब बंद है दरवाजे, दरवाजे खोल रहे हैं, नॉक करिए और जोर से नॉक करिए। नेक्स्ट, वर्ल्ड वेव, ये भी आयुर्वेद की तरफ आ रही है, लोगों को लग रहा है, जैसे कि पैंडेमिक पे बात हुई, योगा की बात हुई, तो नाउ वाइपो एक्सेप्ट, अभी सेक्रेटरी साहब से हमने निवेदन किया, आज ही यही किया, तो उन्होंने बोला, और मैं घोषणा कर दूँ या उन्हीं की तरफ से घोषणा कर दूँ, कि उन्होंने जो मुझे बताया कि जो वाइपो का वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट ऑफिस है, वहां पर एक आयुष चेयर रूम बनाने जा रहे हैं, कि एक आयुर्वेद का व्यक्ति जाकर के वहां पर सारे अमेंडमेंट्स कहां कहां क्या क्या हो सकता है वो देखे, आज वो ये बोल के भी गए हैं, ठीक। और 3-4 लोगों का अपॉइंटमेंट आयुर्वेद से होने वाला है मुंबई के ऑफिस में, कि वो देखें कि हम कहां कहां चेंज कर सकते हैं कि आयुर्वेद के लोगों को पेटेंट मिले। लेकिन सबसे अच्छी खबर यही है जो आज मुझे मिली, सर ने दिया, आई एम वेरी मच ग्रेटफुल टू हिम, कि डीजी वाइपो से उनकी मुलाकात हुई और डीजी वाइपो से उन्होंने कहा कि सिंगापुर इसका ऑफिस है, कि सिंगापुर में एक चेयर आयुष के व्यक्ति के लिए दी जाएगी, सारा खर्चा मिनिस्ट्री ऑफ आयुष उठाएगा, राइट। नेक्स्ट चलते हैं, ये देखिए, ये अमेंडमेंट्स की जरूरत है हर जगह, ये चाहे कोई भी इंडियन ट्रेडिशनल नॉलेज है। नेक्स्ट, अब ये फ्यूचर डायरेक्शन है, पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट, ये जरा पढ़ लीजिएगा, therefore possible these are the nutraceutical cosmeceutical can provide new aspects, सबसे ज्यादा easy patent nutraceutical cosmeceuticals में है, traditional medicine required is has to be globalized। next, ministry of ayush अच्छा काम कर रही है, मैंने अभी सरकार reference दिया, मुझे यहाँ देना चाहिए लेकिन चलिए मैंने पहले ही दे दिया। next please, जयपुर ने IPR cell बना दी है, रसास के ही पास है, प्रोफेसर अनुपम के पास, वो जिनेवा भी होकर के आए, और एक श्रेणी वैद्य IAS की है, एक वैद्य साइंटिस्ट फेलो होते थे ना, एक वैद्य IAS में कौन कौन, जो कि मतलब वैद्य है लेकिन कॉम्पिटेंसी IAS ऑफिसर्स की है, सुमित गोयल है, शोभित है नीति आयोग में, तो थोड़ा हंसते भी रहिए, आगे की लाइन वाले लोग जानते होंगे, तो भूपेश भाई भी गए ही थे जिनेवा, ठीक है। तो ये लोग जो है जा करके, सुमित तभी जा करके वाइपो इस सब की मीटिंग अटेंड करके आए हैं, ही जस्ट लाइक वी आर द हैविंग द MBA आयुर्वेद डिग्री, बट दे आर इंटेलेक्चुअल एंड द इंटेलिजेंसी आर लाइक दैट, दे आर टॉकिंग टू दैट लेवल एट द वाइपो एंड द WHO फॉर द पेटेंट एंड द IPR, सो दे आर वर्किंग, मिनिस्ट्री इज वर्किंग, एवरीवन इज वर्किंग, हु इज नॉट वर्किंग आई डोंट नो। नेक्स्ट, कंट्रोलर जनरल ऑफ पेटेंट डिजाइन एंड ट्रेडमार्क, ये प्रोफेसर उन्नत पंडित हैं जो BHU में आए थे 25 सितंबर को और मेरे सोए हुए अंतरात्मा को फिर जगा दिए। मैं बीमार था, काम नहीं करता था, लेकिन जब ये सुना तो मैं IPR साल BHU में मेंबर रहा 5-6 साल, तो इनविटेशन आया मुझे, मैंने कहा मैं चलता हूँ, मैं गया, इनका भाषण सुना, और विश्वास करिए इस पूरे एक दिन के प्रोग्राम को हमने अकेले आयुर्वेदमय बना दिया, इनॉग्रेशन से लेकर हर जगह दो सवाल, हर स्पीकर से दो सवाल, आयुर्वेद का पेटेंट कैसे होगा, आयुर्वेद का पेटेंट कैसे होगा, सब उसी पर फिर बोलने लगे। और इन्होंने राजेश कोटेचा जी को जानते हैं, तो इन्होंने कहा कि भाई ऐसा है कि आयुर्वेद में बहुत पोटेंशियल है, पेटेंट मिलना चाहिए, इंडियन इकोनॉमी बहुत बूस्ट होगी, इस पर 2 दिन का एक ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन आप
बीएचयू में ही कराइए, प्रोफेसर उन्नत पंडित ने हमसे कहा। ये 25 सितंबर, नेक्स्ट प्लीज। अब ये चिट्ठी तो दिखेगी नहीं, बनारस यूनिवर्सिटी का लेटर हेड दिख रहा है इधर, डेट है 26 सितंबर। मैंने सेक्रेटरी साहब को पूरा रेफरेंस देते हुए ये चिट्ठी लिखवाई कि सर ऐसा ऐसा है और ये स्टेटमेंट्स हैं और इसको हम लोगों को 2 दिन का करना चाहिए पेटेंट और आईपीआर। आज 18 को मुझे मिनिस्ट्री से वो लेटर मिला, आराम से देख के पढ़िएगा। ऐसा नहीं होता है कि आप लिखते हैं तो मिनिस्ट्री में छोड़ दिया जाए। मैं हमेशा कहता हूँ कि कौन कहता है कि आसमां में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछाल हो जाए। आप लिखिए तो सही मिनिस्ट्री को। हमने लिखा, ये मिनिस्ट्री ने ऑर्डर कर दिया 17 अगस्त का, जयपुर को असाइन कर दिया कि 2 दिन का ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन आईपीआर एंड पेटेंट पर वो कराए। तो ये अवेयरनेस आपके अंदर आनी चाहिए। और इसी सबको जैसे ही मुझे वो चिट्ठी मिली ना कल, ये वाली, तो ये ट्रिगर की मुझे कि मैं जामनगर में भी इसको जरा सेंसिटाइज करूं। तो चिट्ठी मैंने मेल पर देखा, बॉम्बे एयरपोर्ट पर ही है, मेरे मेल पर मिली। मैंने कहा नहीं, आई मस्ट टॉक टू ऑल माई को लर्नर्स एट जामनगर अबाउट दिस डेवलपमेंट वेयर वी आर प्रोसीडिंग। नेक्स्ट प्लीज। सो दिस इज द लास्ट। Scientific validation of Ayurveda doctrines, pharmaceutics, preclinical and clinical are possible only if core and biomedical scientists will work together with Ayurvedists. To invite scientists, there is a need of incentives as present, and Ayurveda will be global. Next, and these all are the niche pictures related to this. And see here, I have thanked to the IPGTR of the 2002, when the seed of patent was sown in my mind by this institution. Then the Banaras University, and this is the Controller General of Patent Design and Trademark Mumbai. Thanks to Professor Anil Thakur, the director, and the Professor B.J. Patgiri, Dean Research, and most cordial, warmest thanks to whom who are present in this B.J. Mehta Auditorium. Thank you everyone.